हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं लावा का हीरो 600 मॉडल है। इसमें चार्जिंग शो नहीं कर रहा है, तो चलिए अब देख लीजिए फ्रेंड, इसमें चार्ज शो नहीं कर रहा है। चलिए अब चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो ये देखिए, हम इसका बैटरी खोल लेते हैं और मीटर में चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो पहले हम मीटर को 20 वोल्ट पर सेट कर देते हैं। उसके बाद आपको माइनस को ग्राउंड पे रख देना है और प्लस को बैटरी का प्लस में सटा करके चेक करना है। ये देखिए फ्रेंड, हमको पूरा वोल्टेज मिल रहा है पर चार्जिंग शो नहीं कर रहा है। तो चलिए हम देखते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। बैटरी को हमने फिर से लगाया और देखिए फ्रेंड, इसमें चार्ज शो नहीं कर रहा है। ये देखिए, ऑन भी कर दिए हैं, चार्ज फिर भी शो नहीं कर रहा है। तो देखिए, अब हम इसको पहले खोलते हैं, क्या प्रॉब्लम है चेक करते हैं। सबसे पहले आप इसको खोल लीजिए और बोर्ड को बाहर कर दीजिए। बोर्ड बाहर करने के बाद हमको चेक करना है कौन सा इसी में प्रॉब्लम है। ये देखिए, फर्स्ट आपको माइनस ग्राउंड पे रख देना है। उसके बाद चेक करना है क्या प्रॉब्लम है। पहले ग्राउंड पे रख दीजिए माइनस। ऐसे हीट हो रहा है। इस पे आपको चेक कर लेना है पहले। हाँ, वही ऐसे हीट हो रहा है। हमको यही ऐसे में प्रॉब्लम लग रहा है, तो हम इसको सबसे पहले रिमूव करेंगे। चलिए अब रिमूव स्टार्ट करते हैं, कैसे होगा ये रिमूव। सबसे पहले आपको इस पे थोड़ा सा पेस्ट डाल दीजिए। अब आपको वाट गन की मदद से इसको रिमूव करना है। चलिए अब हम रिमूव स्टार्ट करते हैं, कैसे रिमूव होगा। रिमूव देखिए, आपको एक जगह पर ही रखना है इस वाट गन को, और आपको ज़्यादा एयर भी नहीं वहाँ से देना है मशीन से, वरना इसके आसपास लगे ऐसे हिल सकता है या उड़ भी सकता है। तो आपको ये देखिए, हम रिमूव कर दिए हैं। अब इसको हम चेक करेंगे, ऐसी को नहीं, अब चेक करेंगे इसमें चार्जर कनेक्ट करके कि ये चार्ज अब शो कर रहा है या नहीं। पहले हम इसको क्लीन कर लेते हैं, थोड़ा सा क्लीन कर लेना ठीक रहेगा। ये देखिए फ्रेंड, हमने ऐसे रिमूव करके क्लीन भी कर दिया है। चलिए अब हम चेक करते हैं। ये देखिए फ्रेंड,
वोल्टेज इसमें नहीं दे रहा है, पर ये चार्जिंग शो करेगा। चार्जिंग शो अगर कर रहा है तो उसके बाद हमको ये देखिए, हम ऑन करके आपको दिखा देते हैं। चार्जिंग शो कर रहा है, ये देखिए फ्रेंड, ये देखिए चार्जिंग शो कर रहा है। और हमको अब करना क्या है, इसमें एक जीनर को ऐड कर देना है। वो जीनर ऐड करने से हमारा चार्जिंग का वोल्टेज बैटरी पर जाएगा, पर बैटरी से वापस नहीं आएगा। तो सबसे पहले हम इसके निगेटिव वायर को बैटरी का प्लस में जोड़ देंगे, उसके बाद चार्जिंग पिन का प्लस में, उसके बाद हम सेलिंग कर देते हैं थोड़ा। ये देखिए हमारा हो गया है सेलिंग, इसको काट के हटा देते हैं। चलिए आप चेक करते हैं। मोबाइल के कवर में थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा था लगाने में। ये देखिए हमारा अब सेट हो गया है। बैटरी लगा दिए। अब चलिए चार्जर कनेक्ट करते हैं इसमें। ये देखिए फ्रेंड, चार्ज होने लगा। आपको फिर से हम दिखा देते हैं कहाँ से क्या करना है। इसको रिमूव करके यहाँ से आपको बैटरी के कनेक्टर प्लस पर सेलिंग कर देना है एक जीनर को लेके। ये जीनर 5 वोल्ट का ही रहना चाहिए। पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दीजिए।